बरसात और सर्दी के बीच का गुनगुना सा मौसम। अक्टूबर और नवंबर के महीने में आते हैं ढेर सारे भारतीय पारंपरिक त्यौहार। त्यौहार का मतलब साफ़ सफाई और ढेर सारी शॉपिंग, और इसमें हमें सामना करना पड़ता है धूल मिट्टी और प्रदूषण का, जिसकी वजह से होता है सर्दी, जुकाम, बुखार, गले में दर्द और खिचखिच। इन सब समस्याओं को लेकर हम पहुंच जाते हैं डॉक्टर के पास, जहां हमें औषधि के रूप में मिलती है एंटीबायोटिक्स, कफ सिरप और पेन किलर। इसी बीच में दादी माँ के घरेलू नुस्खों में से निकलती है मुलेठी। विकल्प हर्बल लेके आए हैं मुलेठी पेपर इन्फ्यूजन, जिसमें मुलेठी के साथ 3-4 जड़ी बूटियाँ और मिलाई गई हैं। उसे एक टी बैग में डाला गया है, जिसे आपको 2 मिनट तक गर्म पानी में डालना है और पीना है और अपनी समस्या का समाधान करना है। तो आइए इसे पीजिए, पिलाइए और लाभ उठाइए। धन्यवाद।